नहमद होबन सल रसूल करीम अम्मा अम्माबाद आज नवा पारा तिलावन किया गया शुरू की आयतों में हज़रत शुब्लम का जिक्र है हैज़रत शुआब आ हज़रत इब्राहिम आलाम के साहबजादे हज़रत मदीन की औलाद हैं हजरत मदन को इनके नाम से इलाका भी है बस्ती भी है और कौम भी है हज़रत शयेबलम को खतीबुल अम्बिया भी कहा जाता है कि अम्बिया के, के खतीब तो अल्लाह पाक ने हजरत शुब्ल को मदियन के लोगों की तरफ नबी बना के भेजा इस कौम में दो तीन कबाहतें थीं। एक तो ये काफिर थे मुशरक थे और दूसरा ये नाबतोल में कमी किया करते थे पूरा पुराने किया करते थे और तीसरा ये राहजनी टकेटी किया करते थे के रास्तों में छुप करके बैठ जाते गुजरने वालों पर हमला आवर होते और उनसे माल छीन लेते तो हज़रत शयब आसरा तस्लिम ने इन्हें इस्लाम की दावत दी दीन की दावत दी तो ये मानना तो क्या था बल्कि उल्टा हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम से कहने लगे कि आप जो है अपनी कौम के साथ हमारे दीन में आ जाएं फरमाने लगे अवल नकार के जबकि हम इस दीन को नापसंद करते हैं और इससे बेजारी का ऐलान करते हैं तो फिर हम इसमें कैसे आ जाए तो हजरत ने बहुत कोशिश की कि ये नापतोल को पूरा करने लग जाएं राहजनी से ताद हो जाएं और इस्लाम में दीन में दाखिल हो जाएं लेकिन इस कौम की किस्मत में ये चीज़ें नहीं थी हजरत शुएब आसरात व से कहने लगे कि अगर आप सच्चे हैं तो हम पर फिर आज़ाब ले आए जिससे आप हमें डराते हैं उस आज़ाब में आप हमें मुब्तला कर दें हजरत शुएब आसरत तस्लिम ने जब देखा ये कौम सुनने और मानने के लिए तैयार नहीं है तो फिर हज़रत शुआब आल सला तसलीम ने इनसे फरमाया कि देखो फिर अल्लाह का आजाब आना ही चाहता है फिर अल्लाह के आजाब की शक्ल ये हुई कि इस कौम पर शदीद गर्मी हो गई हब्स हो गया सांस लेना मुश्किल हो गया ना बाहर सुकून है ना अंदर सुकून है तय खानों में जाते हैं कि चलो वहाँ कुछ ठंडक होगी तो वहाँ भी सुकून नहीं वहाँ भी दम घुट रहा है बिल आखिर पूरी की पूरी कौम जो है वो शहर से निकलकर कर सहरा की तरफ गई कि शायद वहाँ हमें कुछ सुकून मिल जाए तो जब बाहर गए तो बाहर इन्होंने क्या देखा कि एक बादल है गहरा और उस बादल के नीचे खुशगवार हवा चल रही है तो इन्होंने ये समझा कि इसमें हमारे लिए आफियत होगी सुकून होगा चुनाचे पूरी कौम उस बादल के नीचे जमा हो गई जब पूरी कौम उस बादल के नीचे जमा हो गई तो अल्लाह ताला की तरफ से उस बादल से आग बरसी और जलजला आया जिससे ये कौम जो है तबाह हो गई खाक हो गए राख हो गए और वहीं के वहीं ख़त्म हो गए अगली आयतों में अल्लाह पाक फरमाती है वहाँ अकत नबीन खजन बिल्बा हम जिस बस्ती में जिस इलाके में जहाँ भी अपने नबी और रसूल को भेजते हैं तो उस बस्ती को हम आज़माते हैं कभी तो उस बस्ती को किसी बीमारी में मुफ्तला कर देती हैं अब बीमारी में मुफ्तला करने का माना ये है ताकि इस परेशानी से ये अल्लाह की तरफ़ रुजू करने वाले बने और कभी ऐसा होता है कि माली तंगी में उन्हें मुब्तला कर देते हैं माली एतबार से कमज़ोरी हो रही है अनाज नहीं हो रहा बारिशें नहीं हो रही और ये इसलिए है ताकि ये अल्लाह की तरफ रुजू करें फरमाया कि जब वो इससे मुतव नहीं होते तो फिर हम फरमाल की फरावानी दे देते हैं माल की फरावानी दे देते हैं शायद शुक्र करने लग जाए जब ये न तंगी से और न बीमारी से न रजक की तंगी से न रज की फरावानी से किसी भी एतबार से ये रुजू नहीं होते तो फिर हम बख्ता फिर हम अचानक उनको पकड़ लेते हैं और फिर जो पकड़ आती है वो बहुत सख्त होती है याद रखें रिजक की फरावानी तो तोते के लिए भी होती है आप तोते को फरावानी से चीजें देते हैं लेकिन ये तोते को देना ये मोहब्बत के तौर पर है और रिजक की फरावानी चूहे के लिए भी करते हैं टमाटर लगा दिए और पता नहीं क्या क्या कुछ लगा दिया लेकिन ये उसकी गिरफ्त के लिए होता है ये उसकी पकड़ के लिए होता है तो इसी तरह अल्लाह फरमाते हैं पुरा लफतहना वल अर्थ। अगर लोग ईमान ले आए तकवा कर लें तो हम आसमान से भी और जमीन से भी अपनी रहमतों और बरकतों के दरवाजे खोल दें आमनु, ईमान तकवा हम उन पर आसमान से बरकतों के दरवाजे खोल दें तो उलमा ने लिखा कि आसमान से बरकतों के दरवाजे खोलने का माना यह है कि वक्त के एतबार से मौजों बारिशें अल्लाह उन्हें अता फरमाएं और ज़मीन तरह तरह के उनके लिए अनाज उगाए बरकत के माना इजाफे के होते हैं और इसकी मिसालें हमारे दीन में बहुत सारी हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में और आपके बाद सिहा कराम की ज़िंदगी में बेशुमार ऐसे वाक़ हैं बरकत के हदीस में आता है हजरत जाबिर रजी अल्लाह हजरत अनस रजी अल्लाह तआला के वालदा उम्मे सुलेम रजी अल्लाह तआला इनके हजरत अनस के सुतेले वाकथ है अबू तलहा रजी अल्लाह तआला ये घर में गए और जा करकेम सैम रजी अल्लाह जिक्र किया कि हजूर सल्लाम फाके से हैं और आपके फाके का जोफ आपके जिसम से आपकी गुफ्तू से जाहिर हो रहा है तो कुछ खाने के लिए है घर में तो हजरत उमन सलेम रजी अल्लाह थोड़ा सा थोड़ी सी रोटी और उसके साथ जो भी सालन था या घी था जो भी था वो उसमें लगाकर एक रुमाल में लपेट दिया और वो रुमाल हजरत अनस बच्चे थे इनके सर पर बांध दिया और उस बाकी जो लिपटा हुआ था वो इनके बगल के नीचे दे दिया और फरमाया कि किसी को ख़बर न लगने देना चाहो और चाकत के खामोशी से हुजूर को दे दो मकसद था क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि तो फयाज थे अगर कोई और लोग बैठे होंगे तो हुजूर उनको पेश कर देंगे ख़ुद फिर फाके से रहेंगे तो हज़रत अनस रजी अल्लाह तारा सल्लम मजलिस में तशरीफ़ फरमाते सिबा कराम भी तशरीफ़ फरमाते हुजूर भी बैठे थे तो हजरत अनस रजी अल्लाह तमाम जाके हुजूर के पास खड़े हो गए आप देख के मुस्कराए आपने फरमाया अनस जी या रसुल्लह अब ने भेजा जी या रसोल्ला आप समझ गए कि अनस के पास कुछ है तो हज अनस ने इशारा भी किया कि यार रसुल्ला मैं सामान लेकर आए आपने फरमाया इसको घर ले जाओ घर ले जाओ मैं वहीं आ रहा अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिबा कराम से फरमाया उठो भाई, चलो आज तुम्हारी उम्म अबू तलहा क्या हाँ दावत है अब कहाँ तो खाना इतना था कि उन्होंने सिर्फ़ हुजूर के लिए भेजा और बेटे को समझाया कि बेटा राजदारी से सिर्फ़ हुजूर को देना और कहा ये कि हुजूर अलैहिस्सलाम पूरे मजमे को लेकर जा रहे हैं कमोपेश अस्सी लोग थे अस्सी लोग थे तो जब ये मजमा बढ़ता हुआ हज उम सलाम के घर की तरफ पहुँचा तो हज़ अबू तलहा रज़ी अल्लाह ने देखा तो आकर के जल्दी से अहलिया से कहा कि उम्मीम अल्लाह के नबी अल्ला भी तशरीफ़ ले आए और मजमा भी आ गया मजमा भी आ गया हंस उम सुम रजी अल्लाह तरमाने लगी कोई गम नहीं अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानता है हमने तो जो कुछ था वो पेश कर दिया अब जो हैं वो अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानता है हमें कोई परेशानी नहीं जब आप सल्लास लाए तो आपने फरमाया उम सुनैम जिया रसुल्ला फरमाया जो कुछ तुम्हारे पास है वो निकाल दो उन्होंने जैतून का तेल था कुछ वो निकाला और रोटी थी एक या दो रोटियाँ वो निकाली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चमड़े का दस्तरखान बिछा दिया और उसके ऊपर रोटियों को टुकड़े टुकड़े किया चूरा किया और उसके ऊपर वो घी डाल दिया और आपने दुआ फरमा दी दुआ फरमा दी और चूँकि जगह कम थी तो आपने फरमाया दस दस लोगों को बुलाते जाओ बाकी लोगों को फरमाया ठहर जाओ दस लोग आते खाते पेट भर कर चले जाते फिर दस आते खाते चले जाते अस्सी लोगों ने पेट भर करके खाया और कमी नहीं हुई कमी नहीं हुई। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुजसा है और बरकात है तो अल्लाह फरमाते हैं वलो अन्ना अहल अलकुरा आमन वत्तकौ लफतहना अलैहिम बरकातुम मिनस समाई वल अर्द अगर बस्ती वाले लोग ईमान ले आए तकवा इख्तियार कर लें तो हम आसमान और जमीन से बरकतों और रहमतों के उनके लिए दरवाजे खोल दें किसी भी चीज की उन्हें कमी ना हो तो उलमा ने लिखा कि बरकत के माना ये होते हैं कि चीज थोड़ी है लेकिन उससे नफ़ा बहुत सारे लोग हासिल कर लेते हैं अल्लाह ताला या तनख्वाह थोड़ी है लेकिन अल्लाह ताला उससे सारी ज़रूरतें पूरी करवाने के बाद भी कुछ ना कुछ महीने के आखिर में बच जाता है ये बरकत है और बाज़ दफ़ा बहुत पैसा आता है अभी महीना पूरा नहीं होता कि वो खत्म हो जाते हैं और कर्जा लेना पड़ता है ये बेबरकती है तो अल्लाह फरमाते हैं कि अगर बस्ती वाले लोग ईमान ले आए तकवा कर लें तो अल्लाह ताला उनके लिए आसमान और जमीन के बरकतों के रहमतों के दरवाजे खोल दें और सिबा कराम रजवान अजमाइन रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे एक थैला दिया खुजू उसमें खजूरें थीं, तो फरमाते हैं कि अगर उठाएं तो ऐसे लगे कि जैसे दो किलो या तीन किलो होंगी कई साल तक मैं उससे खाता रहा और वो खत्म नहीं होंगी कई साल तक मैं उससे खाता रहा और वो खत्म नहीं हुई हजरत जाबिर रजी अल्लाह बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला इनके वालिद शहीद हो गए थे उहद के मौके पर इन्होंने कर्ज देना था और कर्ज लेने वाले यहूदी थे और भी बहुत सारे लोग थे तो कर्ज खां ने इन्हें दाएं बाएं से घेर लिया वे कर्ज दो अब आमदन में आमद में सिर्फ खजूरें थी और खजूरों खजूरें इतनी थी कि एक कर्ज खा को भी मुश्किल से पूरी आएंगी यानी कई लोग थे कई सारे लोग थे उनमें से एक आदमी को भी उसके कर्ज के बदले में खजूरें पूरी नहीं आएंगी। यह हाल था हजरत चाद रजी अल्लाह तारजूर सल्ला वसलम की खिदमत में तशीत लाए या रसूल सल वसलम आपको तो पता है अब्बाजान शहीद हो गए अब उनके ऊपर कर्जा था खासा था और मैं उसको अदानी कर पा रहा ले दे के सिर्फ़ खजूरें हैं और वो भी थोड़ी सी हैं तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब कर्ज खा भी नज़र लगाए बैठे हैं और वो आके बैठे हुए हैं और ये खजूरें इतनी नहीं हैं कि ये सब को पूरी सब को क्या एक को पूरी आ जाए बड़ी बात है यारसोल्ला ऐसे में मैं कैसे उनसे जान छुड़ाऊंगा यार सोल्ला आप तशरीफ लाएं मेहरबानी फरमाएं आप सिफारश फरमा दें तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाह फरमाए ठीक है मैं आ रहा हूँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए आपने जो खजूरों की ढेरी थी दो या तीन उसके इर्द गिर्द आपने चक्कर लगाए और कुछ पढ़ा पढ़ने के बाद आप सल्लाह वसलम ढेरी के पास बैठ गए कर्ज खां से फरमाया आओ भाई आपने कितना लेना है इतना जी कितनी खजूरें बंद की इतनी आपने इतनी आप सल्लल्लाहु अलैहि सल्लाह जाबर से फरमाया वजन करना शुरू करो वो देते गए देते गए सारे कर्ज खां निमट गए और खजूरें फिर भी बच गए सारे कर्ज खां निमट गए और खजूरें फिर भी बच गए ये है आप वसल्लम की बरकत मेरे अजीजों बात यह है कि अल्लाह का दीन ऐसे ही तरोताजा है जैसे रसूलुल्लाह के जमाने में था अल्लाह ताला की नुसरत और मदद अपने दीन के साथ और दीनदारों के साथ तकवा इख्तियार करने वालों के साथ ऐसे ही है जैसे हुजूर के जमाने में थी लेकिन शर्त यह है कि हम सही मानों में तकवा करने वाले बन जाए अल्लाह पाक पुरान पाक में फरमाते हैं अल्लाह ऐसी अता फरमाएंगे कि उसने कभी गुमान भी सोचा भी नहीं होगा और तंगी में निकलने के रास्ते पैदा करते अगली आयात में हजरत मूसा सला तस्लीम का जिक्र है हजरत मूसा आलाम का कुरान पाक में सबसे ज्यादा जिक्र हजरत मूसा का है जितने भी नबी आए तमाम नबियों में सबसे ज्यादा कुरान पाक में जिसका तस्कर है वह हजरत मूसा आसलात व तस्लिम है और हजरत मूसा को जिस कौम से वास्ता पड़ा वो कौम भी अजीब थी उनके हालात और कैफियात भी अजीब थी तो हज़रत मूसा आलात व तस्लिम की जिंदगी के शुरू के हालात जो हैं वो सूरा कसस में बीसवें पारे में अल्लाह ने बयान किए हैं और इसी तरह सोलहवें पारे में सूरा तो में हजरत मूसा हसरात व के हालात हैं और इसी तरह आज का ये जो नवा पारा है कम पेश डेढ़ या दो पाओ में हजरत मूसा सलात तस्लीम का जिक्र है आधे पारे में तकरीबन हज़रत मूसा सलाम का जिक्र है हज़रत मूसा सलात तस्लीम को अल्लाह पाक ने फिराउन की तरफ भेजा नबी बना कर और इनशा जो शुरू के हालात हैं वो आगे चल के आप सुनेंगे इनशा बताएंगे शुरू के हालात तो हज़रत मूसा आलह सलात तस्लीम जब फिउन की तरफ नबी बन करके आए

वनाजालहु अइममतम वनाजालहुल वारिसिन अल्लाह फरमाते हैं हमने ये तय कर लिया कि हमने इमामत सियादत और उروج तरक्की बनी इसराइल को देनी है इन फिरौन आला फिल अर्द वजालहा अहदी इन फिरौन इन फिरौन आला फिल अर्द وجعل على اهلها شيعا يستضعف طائفه منهم يذبح ابناءهم ويستحي نساءهم انه كان من المفسدين فرعون जमीन पर कु्वत और ताकत हासिल कर चुका था और इस कुत और ताकत में ऐसा अंधा हो चुका था कि जुलम भी उसको जुलम नजर नहीं आता था बनी इसराइल पर झुलम की इंतहा थी कि उनके लड़कों को जिबा कर दिया करता और बच्चियों को जिंदा रखता यह उनके ऊपर जुल्मों से तम ढा रहा था अल्लाह पाक फरमाते हैं हमने तय कर लिया कि इसके जुल्मों सितम से बनी इसराइल को निकालना है कैसे निकालना है ये हमारी हमत है तो ये इनशा आगे आप सुनेंगे तो हजरत मूसा सरातवदरीम ने फिराउन से कहा कि अल्लाह पाक ने मुझे बनी इसराइल की निजात के लिए भेजा है मैं बनी इसराइल को आपके जुलम सितम से निकालना चाहता हूँ आप बनी इसराइल को मेरे हवाले करते हैं मेरे साथ करते मैं लेकर के उनको अलग हो जाता हूं और अल्लाह ने मुझे नबी बना करके भेजा तो ने इस बात का तो कोई जवाब नहीं दिया कि मैं बनी को आप के हवाले करता हूं या नहीं करता कहने लगा कि आप अल्लाह के नबी हैं इसकी क्या दलील है इसकी क्या निशानी है इसकी क्या आपके पास अलामत है कि आप अल्लाह के नबी अल्लाह पाक ने हज़रत मूसा आल सला तस्म को दो मौजात अता फरमाए थे एक मौजा तो ये था कि हजरत के पास लाठी थी हजरत उसको ज़मीन पर डालते तो वो अजदहा बन जाता अजहा बन जाता और फिर उसी लाठी को पत्थर पर मारा तो उससे पानी के चश्मे फूट पड़े उसी लाठी को दरिया में पानी पर मारा तो पानी में रास्ते पैदा हो गए अल्लाह ने ये मो हजरत मूसा के लिए लाठी में रखे थे लेकिन याद रखें ये लाठी तो मूसा के बाद भी रही ये लाठी मूसा के इंतकाल के बाद ये लाठी रही लेकिन ये काम छोड़ दिया वो उसी वक्त अपना असर दिखाती जब मूसा अल्लाम के हाथ में थी अल्लाह ने हमें जो कुरान दिया है ये ऐसे ही जैसे हुजूर की जिंदगी में मोजा था आज भी वैसे ही मौजा है मूसा सलाम का मौजा जब तक मूसा सलाम रहे वो मोजा कायम रहा जब मूसा अलैहिस्सलाम पर्दा फरमा गए इस दुनिया से तशरीफ ले गए लाठी है लेकिन अब वो काम नहीं दिखा रही कुरान की जिंदगी में भी मोजा हुजूर के बाद भी मोजा आज भी मुजजा और कुर्ब कयामत में भी मौजा कयामत के दिन भी मौजा जन्नत में भी मुजजा ये गोया हजूर सल्लाम का जिंदा मुआजा और मूसा की लाठी मूसा के हाथ में होती तुम बनती और यहां कुरान किसी के हाथ में भी हो तो मौजा है किसी के हाथ में भी हो तो मुजजा है तो खैर एक मौजा तो अल्लाह पाक ने हजरत मूसा को यह अता फरमाया और दूसरा मौजा अल्लाह पाक ने हजरत मूसा को यह अता फरमाया कि हजरत मूसा आलाम यूं करके अपना हाथ रगड़ करके निकालते तो वो यूं चमकने लगता जैसे लायत होती है रोशनी होने लगती ये एक मौजा था उससे नूर होने लगता रोशनी हो जाती मजाफत रोशन हो जाता तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उसने कहा कि भाई आप कोई आपके पास कोई मौजा है कोई दलील है कोई अलामत है तो आप दिखाएं हजरत मूसा आसम ने अपनी लाठी जमीन पर डाली तो वो इतना बड़ा अजदहा बन गया इतना बड़ा अजदहा बन गया कि जिस तख्त पर फिराउन बैठा हुआ था उस अजहा ने अपना मुंह खोला एक जबड़ा उसके तख्त के नीचे और एक ऊपर यानी करीब था कि वो लुकमा बन जाता फिराउन ने छलांग लगाई और अलैहिस्सलाम के कदमों में आकर बैठ गया और कहा कि मुझे बचा लें हज़रत मूसा आसतवसलीम ने दुआ फरमाई लाठी के ऊपर हाथ रखा तो वो दोबारा लाठी बन गई और हाथ का मुआवजा दिखाया तो अब देखें ऐसे में होना तो ये चाहिए था कि समझता लेकिन अकल मारी गई अकल मारी गई कहने लगा वो भी और उसके बड़े बड़े जो आ, मुशीर थे और सरदार थे कहने लगे ये तो बहुत बड़ा जादूगर है इसका मुकाबला इसी तरह से जादू की सूरत में हो सकता है और कोई शक्ल नहीं है बाकी फिर इनशा अल्लाह ताली समझने की अमल करने की तोफ़ीक आ सकना अलहमदिल्ल रबालम वालामत वसलासलाम सी अल्लाह सदी नबी वबी वबारिक वहीबिल अय अल्लाह जो कुछ पढ़ा सुना गया अपनी बारगाह में कबूल फरमा कमी कोताही को मुआफ़ फरमा हमारे आमाल में अखिलास पैदा फरमा अपनी रजा नसीब फरमा बहकने भटकने गुमराह होने से हमारी हिफाजत फरमा अल्लाह जितना भी आज पढ़ा गया है इसका आज रो सवाब जनाब रसूल सल्ला वसलम के सदकर तो फैल से नौजवान मोहम्मद मुसाद जो मगरब के बाद शहीद कर दिए गए एल्ला की रूह को पहुँचा इनके दराजात को बुलंद फरमा इन्हें करवट करवट चैन सुकून आराम नसीब फरमा इसके वालदे बहन भाई ख़ानदान वाले आयजा अकरबा सब को सब्र जमीलाता फ़र्मा इस इसमा मुबारक की कदर मंजरत को पहचानने की तोफ़ी काता फ़र्मा सुबह रब्ज़त आमा यून वसला नारीम वल्हदिल्ल रबालम बिर क्या अरहमर